हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं आप काइनमास्टर से साउंड इफ़ेक्ट कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, वो भी फ्री में। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। और जिसने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी से जाके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहुँच सके।